नमस्कार दोस्तों, देख सकते हैं ये डेल का लैपटॉप है और ये जो है कि ये डेल लैपटॉप को मैं अभी जो है कि पावर कनेक्ट करते हैं फ्रेंड्स। तो पावर कनेक्ट करने के बाद इसको जो है कि एक बार ऑन करते हैं। ऑन होने के बाद देख सकते हैं इसमें किस टाइप का बिहेव करता है। तो आप लोग चलिए दिखाते हैं। आप लोग सुन सकते हैं यहाँ पे। देखिए यहाँ पे टी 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 यानी कि 5 टाइम्स यहाँ पे बीप कर रहा है। तो फ्रेंड्स ये जो 5 टाइम्स बीप हो रहा है, इस बीप को कैसे फिक्स करेंगे आज का वीडियो पे आज आप लोग को हम करके दिखाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स अगर मेरे चैनल पे आप लोग न्यू हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए। चलिए वीडियो पे दिखाते हैं कि इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे। साउंड है, ये बीप साउंड को कैसे फिक्स करेंगे इसके लिए पहले जो है कि आपको लैपटॉप को अभी फिलहाल बंद कर देते हैं। बंद करने के बाद जो है कि लैपटॉप को इसको जो है कि पलटी कर देते हैं। पलटी कर दिए हैं और जो है कि थोड़ा स्पीड में इस ग्रुप जितना सारा बैक साइड में सारे स्क्रू को ऑफ कर देते हैं। सारे इस ग्रुप को निकाल देते हैं। देखिए बहुत इजीली आप लोग मतलब निकाल सकते हैं। और ये जो बीप साउंड का 5 बीप साउंड का जो प्रॉब्लम है डेल इंस्पायरन लैपटॉप का, इसको इतना इजीली आप लोग फिक्स कर सकते हैं। देखिए आज जो है कि आज टोटली इस वीडियो पे आज आपको दिखाने वाला है। फ्रेंड्स देखिए ये जो है कि स्क्रू खुल चुका है। आप जो है कि बैक कवर को ओपन करता है। ओपन करने के लिए फ्रेंड्स देखिए अपना जो है कि फिंगर स्वाता से आप चारों तरफ से इसको जो है कि एक कॉर्नर को पकड़ते हुए इसको उठा देना हो। देखिए उठ चुका है लैपटॉप। आप इस लैपटॉप का डेल इंस्पायरन का आप रैम अपग्रेड, हार्ड डिस्क अपग्रेड या बैटरी रिमूव भी कर सकते हैं इसी वीडियो को देखते हुए। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे एक सीमोस का बैटरी का दिख रहा है फ्रेंड्स। ये जो बीप साउंड है फ्रेंड्स, इसको इस जो प्रॉब्लम है इसको फिक्स करने के लिए पहले जो सीमोस बैटरी इसको पहले निकाल दीजिए। निकालने के बाद अगर आपके पास न्यू बैटरी है यानी न्यू सीमोस बैटरी है तो उसको मार्केट से परचेस करके एक ठो ले आइएगा और जो है कि इसको लगा दीजिएगा फ्रेंड्स। 3.2 वोल्ट का ये जो है कि ये है सीमोस बैटरी। फ्रेंड्स ये जो है कि बैटरी को मैंने अभी जस्ट उसको पुराना वाला को निकाल दिए एंड ओल्ड न्यू वन रिप्लेस कर दिए। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे जो है कि इसको लगा चुके हैं फ्रेंड्स। लगा दिए, लगाने के बाद इसको देखिए बने रहिए मेरे चैनल पे। आज ये जो बीप साउंड का प्रॉब्लम है कैसे फिक्स करके आप लोग को दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स लगाने के बाद जो है कि बैक कवर जो मैंने अभी ओपन किए थे उस बैक कवर को यहाँ पे जो है कि फिर से फिक्स कर देते हैं। यहाँ पे फिक्स कर रहे हैं फ्रेंड्स। और जो है कि स्क्रू जो है इसको थोड़ा सा स्पीडली करके थोड़ा जो है कि पार करके टाइट कर देते हैं। तो जो है कि स्क्रू फिर से इसको जो है कि 1 बाय 1 जितना भी स्क्रू खुले थे मैंने सारे स्क्रू को यहाँ पे लगा देते हैं। तो लगाने के बाद फ्रेंड्स बने रहे मेरे चैनल पे। आज जो है कि जो 5 बीप्स का जो प्रॉब्लम है डेल इंस्पायरन लैपटॉप का, इस प्रॉब्लम को आज आप लोग के सामने हम जो है कि फिक्स करके दिखाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स 100% ये प्रॉब्लम अगर 5 बीप्स का प्रॉब्लम है और डेल इंस्पायरन का आपका है तो ये जो है आज जो मैंने प्रोसेस बता रहे इस प्रोसेस के थ्रू से 100% अपना प्रॉब्लम फिक्स कर सकते हैं। ना कोई सर्विस सेंटर जाने की जरूरत पड़ेगा ना कहीं, आप घर बैठे ये प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। देखिए कवर लगाने के बाद फ्रेंड्स जो है कि लैपटॉप को एक बार ऑन करके देखते हैं। जो पहले मेरा 5 बीप्स दे रहा था कंटिन्यू, तो वो प्रॉब्लम किस टाइप का आ रहा कि नहीं आ रहा। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पे नॉर्मली स्टार्ट हो चुका, कोई बीप नहीं आ। कैसे लगे वीडियो, कैसे लगा वीडियो प्लीज कमेंट कर जरूर बताइएगा। फिर मिलते हैं नया वीडियो, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।